Hello everyone. Today we shall start next poem of our course book Gulmohar Reader Part Seven. That is Wandering Singers. Poem Wandering Singers is written by Sarojini Naidu. Before starting the explanation of the poem Wandering Singers, firstly we will know about the poetess Sarojini Naidu. सरोजी नायडू इज नोन एज द नाइटिंगल ऑफ इंडिया मीन्स हम उन्हें भारत कोकिला के नाम से भी जानते हैं शी वॉज अ प्रोमिनेंट फिगर इन द इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट। हर पोएम्स डिस्क्राइब द ब्यूटी शी सॉ इन द पीपल एंड थिंग्स अराउंड हर इंक्लूडिंग मार्केट्स बाजार्स, फेस्टिवल्स ट्रेडिशंस मिथ्स एंड लीजेंड्स दे ऑल्सो हैव अ म्यूजिकल क्वालिटी च मेक्स दैम एन्जॉयबल टू रिसाइड और लिसन टू मीन्स उनकी कविताओं में एक संगीत का गुण भी पाया जाता है जिसके कारण से आप उन कविताओं को गा करके आनंद उठा सकते हैं दिस पोएम इज अबाउट वॉन्ड्रिंग सिंगर्स हु वंस यूज टू गो इन स्मॉल ग्रुप्स फ्रॉम विलेज टू विलेज एंड टाउन टू टाउन इन इंडिया प्लेइंग दियर इंस्ट्रूमेंट्स एंड सिंगिंग सॉन्ग्स अबाउट Heroic deeds and battles, as well as passionate love and great tragedy. Their songs constituted a rich store of folk literature full of legends and myths about the past. I hope you all know the meaning of the word wandering. Wandering means to travel from one place to another. So, द पर्सन हु डज नॉट स्टे एट वन प्लेस फॉर अ लॉन्ग टाइम एंड wandering सिंगर्स घूमने वाले गायक जो एक स्थान से दूसरे स्थान ट्रैवल किया करते थे वो किसी एक स्थान पर रुक कर गाना नहीं गाते थे और मैंने ऐसी अनेकों कहानियाँ सुन रखी हैं स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ी हुई जिनमें इस तरीके के जो गायक होते थे घूमने वाले गायक वो एक व्यक्ति का संदेश दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाने के लिए अपने इन्हीं गीतों का सहारा लेते थे लेट्स स्टार्ट द एक्सप्लेनेशन ऑफ द पोएम वॉन्ड्रिंग सिंगर्स वॉन्ड्रिंग सिंगर्स आर एड्रेसिंग टू द पीपल दे आर टेलिंग अबाउट देम सेल्वस वियर द वॉइस ऑफ द विंड कॉल्स आवर वॉन्ड्रिंग फीट थ्रू इकोइंग फॉरेस्ट एंड इकोइंग स्ट्रीट means we move from one place to another place where the voice of wind calls us जहाँ पर हवा की आवाज़ हमें बुलाती है हम उस दिशा में चल पड़ते हैं Through echoing forest and echoing street, we keep singing whether we are passing through a forest or a street, and our songs echo through these places. Means हमारे जो गीत हैं वो इन जंगलों में जिनसे हम होकर गुजरते हैं और गलियों में गूंजते रहते हैं विद ल्यूट्स इन आर हैंड्स एवर सिंगिंग वी रोम ऑल मैन आर आवर किंड्रेड द वर्ल्ड इज आवर होम विद ल्यूट्स इन आर हैंड्स ल्यूट्स इज़ अ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यू कैन सी इन द पिक्चर ऑल्सो इट इज़ कॉल्ड एक तारा तो हम इन ल्यूट्स को अपने हाथों में लेकर के एवर सिंगिंग वी रोम गाते हुए हम एक स्थान से दूसरे स्थान रोम करते रहते हैं ट्रेवल करते रहते हैं ऑल मैन आर आवर किंड्रेड सभी व्यक्ति हमारे रिलेटिव हैं किंड्रिड मीन्स फैमिली मेम्बर्स हैं द वर्ल्ड इज आवर होम और ये संसार ही हमारा घर है एज वी ऑल नो दैट दिस इज़ द मोटो ऑफ आवर कल्चर दिस इज़ द प्रिंसिपल ऑफ आवर कल्चर दैट वी बिलीव इन वसुधैव कुटुंबकम पूरा संसार ही हमारा परिवार है सो दीज सिंगर्स ऑल्सो हैव द सेम फीलिंग ऑफ वसुधैव कुटुम्बकम बिकॉज दे आर टेलिंग द वर्ल्ड इज आवर होम आवर लेस आर ऑफ सिटीज हुज लश्चर इज शेड द लाफ्टर एंड ब्यूटी ऑफ वूमेन लॉन्ग डेड इन दीज लाइन्स वॉन्डरिंग सिंगर्स आर टेलिंग दैट आवर लेज लेज मीन्स सॉन्ग्स आवर सॉन्ग्स आर बेस्ड ऑफ सिटीज विद सिटीज विच वर वंस ग्रेट एंड फेमस बट नॉट एनी मोर मीन्स हुज लश्चर इज शेड जिनकी भव्यता अब खो चुकी है शेड uh, हो चुकी है मुरझा चुकी है द लाफ्टर एंड द ब्यूटी ऑफ वूमेन लॉन्ग डेड मीन्स

जो ग्रेट किंग्स हुए हैं उनके मुकुट के विषय में उनकी ग्रेटनेस के विषय में हम गाते हैं एंड हैप्पी एंड सिंपल एंड सोरोफुल थिंग्स मीन्स हमारे जो गीत होते हैं वो खुशी पे आधारित होते हैं सिंपल मीन्स साधारण होते हैं एंड सोरोफुल थिंग्स और दुख से भरे हुए गीत भी हम गाते हैं वी सी इन द लास्ट पैराग्राफ वॉट होप शेल वी गैदर वॉट ड्रीम्स शेल वी सो इन दिस लाइन द मीनिंग ऑफ द वर्ड सो मीन्स प्लेस सीड्स इन द अर्थ बीज बोना जिसे हम कहते हैं सो वॉन्डिंग सिंगर्स आर टेलिंग दैट वी सी द पीपल एंड देआर होप एंड ड्रीम्स एंड बाई अवर सॉन्ग्स वी गिव दैम इंस्पीरेशन टू सो दैट होप एंड ड्रीम्स बाय विच दे में बिगिन टू ड्रीम दैट कैन पॉसिबली कम ट्रू मीन्स हम उन्हें उनकी आशाओं और सपनों के पूरे होने की राह दिखाते हैं वेयर द विंड कॉल्स आवर वॉन्ड्रिंग फुट स्टेप्स वी गो नाव दे आर अगेन टेलिंग दैट फ्रॉम विच साइड द विंड कॉल्स वी गो दैट साइड आवर वॉन्डरिंग फुट स्टेप्स फॉलो दैट रोड No love bids us tarry, no joy bids us wait. Here they are telling that no love bids us tarry means no any kind of foundation, either love or joy, cannot stop our footsteps because we are not staying at any place. So they are telling no love bids us tarry. Ki कोई भी प्रेम का बंधन हमें रोक नहीं सकता है नो लव बिट्स आस्क अस टू स्टे नो जॉय बिट्स अस वेट और कोई भी खुशी का क्षण हमें रुकने के लिए नहीं कह सकता है नो जॉय बिट्स अस वेट नो जॉय आस्क अस टू स्टे द वॉयस ऑफ द विंड इज़ द वॉयस ऑफ आवर फेट मीन्स फ्रॉम वेयर द विंड कॉल्स अस we will follow only that route and that is the root of our fate वही हमारे भाग्य की दिशा है वही हमारे भाग्य की आवाज है जिधर से हमें हवा आवाज देती है I hope you clearly understood the explanation of the poem Wandering Singers Please like my video share with your friends and subscribe my channel Thank you for watching